acids are very much important in nitrogen metabolism, and these amino acids are important because they are going to play the transfer role, यानी extra hepatic cells के अंदर जितने भी metabolism की वजह से nitrogen या amino group produce होगा, these four amino acids are required to transfer these amino groups to the liver. अब ये transfer reaction जरूरी क्यों है? Keep one thing in your mind clear that आपके पास normally जो nitrogen की assimilation का pathway है, this pathway is urea cycle जो कि ultimately nitrogen को urea के अंदर convert करता है और इस यूरिया को थ्रू यूरिन जो है वो बॉडी से बाहर एक्सक्रीट हो सकता है. दिस यूरिया साइकिल इज कन्फाइंड टू द लिवर सेल ओनली, यानी ये हेपेटोसाइट्स के अंदर होता है, इसके अलावा किसी और जगह पे ये पाथवे नहीं चलता होता. सो ऑल दोज सेल्स जो कि नॉर्मली अमाइनो ग्रुप को प्रोड्यूस करते हैं थ्रू देयर मेटाबोलिज्म, दीज सेल्स दे ट्रांसफर देयर अमाइनो ग्रुप टू दीज अमाइनो एसिड, दीज फोर अमाइनो एसिड, एंड अल्टीमेटली दीज फोर अमाइनो एसिड कैरी द अमाइनो ग्रुप थ्रू द ब्लड and then to the liver, or liver में जाके इस amino group को urea में convert करते हैं, because amino group is too toxic to be released into the blood. ये easily blood brain barrier को cross करके तो जो हमारे nervous system के cells हैं उन्हें damage करने का potential रहता है. So as it is nitrogen या amino group को जो है वो blood के अंदर release नहीं किया जाता, बल्कि cells के अंदर within the cells जहाँ ये produce होता है उन सेल्स के अंदर पहले इसे फोर डिफरेंट अमाइनो एसिड्स के अंदर कन्वर्ट किया जाता है, एंड देन दीस फोर डिफरेंट अमाइनो एसिड्स दे कैन एक्ट एज द शटल्स और द ट्रांसफर सिस्टम्स और द कैरियर ऑफ द अमाइनो ग्रुप व्हिच विल कैरी द अमाइनो ग्रुप फ्रॉम ब्लड टू द लिवर सेल. सो हाउ दीस फोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ द अमाइनो एसिड्स आर गोइंग टू बी प्रोड्यूस्ड इन एक्स्ट्रा हेपेटिक सेल्स, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस दिस पॉइंट, और उसके बाद हम ये चीज ऑब्जर्व करेंगे कि जब ये फोर अमाइनो एसिड लिवर में आते हैं तो लिवर में किस तरह से ये अपना अमाइनो ग्रुप रिलीज करते हैं. So first of all, you have to clear one point, and this point is the difference between amino acid and keto acid. Normally, अगर आप यहाँ पे देखें तो आपके पास जो amino acids हैं, sorry for the bad handwriting. So amino acids यहाँ पे normally जो हैं, इनके अंदर there is an amino group and carboxylic acid group, and these two groups are the main functional groups of this amino acid. So in acids, we have amino acid because of the amino group. But there are some groups like some structures जिनके अंदर आपके पास इस position के ऊपर इन दोनों structures को अगर आप compare करें तो there is only a difference of the amino group. So इस structure को आप normally कहते हो this is the keto acid because इसमें amino group की जगह amino group जहाँ पे present थी this position is occupied by a keto group. So in this case the carboxylic acid functional group is present in combination with the ketone functional group. So aapke paas ye wale jo form hogi, this form is although derived from the amino acid after the removal of amino group from the amino acid, isko aap kehte hain ki this is the keto acid. So normally keep one thing in your mind clear ki aapke paas jo hai wo normally amino acid or jo keto acid hai they can transfer or they can exchange the amino group between themselves, yani amino acid apna amino group transfer karke keto acid mein convert ho sakta hai and keto acid amino group ko pick karke amino acid mein convert ho sakta hai. For example alpha keto glutarate and glutamate they are the corresponding the same things. अगर ये अमाइनो ग्रुप को एक्सचेंज करें तो अल्फा कीटो ग्लूटारेट ग्लूटामेट के अंदर कन्वर्ट हो सकता है एंड ग्लूटामेट कैन बी कन्वर्टेड इनटू द अल्फा कीटो ग्लूटारेट. नॉर्मली दिस ट्रांसफर रिएक्शन, दिस एक्सचेंज ऑफ अमाइनो ग्रुप बिटवीन दीज टू मॉलिक्यूल्स, वन इज द डोनर एंड अदर इज एन एक्सेप्टर मॉलिक्यूल, इज एंजाइम डिपेंडेंट एंड द एंजाइम व्हिच इज रिस्पांसिबल फॉर ट्रांसफर ऑफ एन अमाइनो ग्रुप फ्रॉम अ डोनर टू एक्सेप्टर मॉलिक्यूल, दीज एंजाइम्स आर अमाइनो ट्रांसफरेज, दे बिलोंग टू द क्लास ऑफ ट्रांसफरेज, सेकेंड क्लास ऑफ द एंजाइम अकॉर्डिंग टू द एंजाइम कमीशन. और इसमें आपके पास जो फंक्शनल ग्रुप है, जो को फैक्टर है, दिस इज द पाइरिडॉक्सिल फॉस्फेट, यानी अमाइनो ट्रांसफरेज अमाइनो ग्रुप को ट्रांसफर करने के लिए फ्रॉम अ डोनर टू एक्सेप्टर पीएलपी और पाइरिडॉक्सिल फॉस्फेट को एज अ को फैक्टर और को एंजाइम यूज करते हैं. सो हेयर यू कैन सी कि आपके पास जो नॉर्मली अगर आप इस पॉइंट को माइंड में रखें कि ड्यूरिंग द स्टारवेशन या किसी भी दूसरी कंडीशन में स्टारवेशन के माइंड पॉइंट को अगर आप क्लियर रखें तो इस केस में यू कैन सी कि स्टारवेशन में आपकी जो मसल प्रोटीन्स हैं वो डिग्रेड होना शुरू हो जाती हैं. मसल प्रोटीन्स की डिग्रेडेशन से आपके पास अमाइनो एसिड रिलीज होंगे, अमाइनो एसिड्स में से अमाइनो ग्रुप रिलीज हो जाएगा, दिस अमाइनो ग्रुप विल इनकॉर्पोरेटेड इनटू द अल्फा कीटो ग्लूटारेट और वहाँ पे ये इनकॉर्पोरेट होकर से ग्लूटामेट में कन्वर्ट कर देगा एंड रिमेनिंग अल्फा कीटो एसिड ऑफ दिस अमाइनो एसिड इट विल बी एंटर्ड इनटू द टीसीए साइकिल. तो अल्टीमेटली अमाइनो एसिड जो है
ये मसल प्रोटीन की ब्रेकडाउन से जो रिलीज होंगे, ये वाया टीसीए साइकिल सेल की एनर्जी नीड्स को पूरा कर रहे हैं। और चूंकि अमाइनो एसिड बिल्कुल एक वेस्ट प्रोडक्ट है, उसे रिलीज करने की जरूरत है, उसे जो है वो बॉडी से बाहर एक्सक्रीट आउट करने की जरूरत है, तो सेल्स उस अमाइनो ग्रुप को जो यहाँ से रिलीज होगा उसे इन दी फॉर्म ऑफ ग्लूटामेट जो है वो प्रिजर्व करना शुरू कर देंगे, और फिर ग्लूटामेट जो है ये इस अमाइनो ग्रुप को लेके लीवर की तरफ जाएगा। सो दिस इज हाउ कि आपके जो एक्स्ट्रा हेपेटिक सेल्स हैं, जो मसल सेल्स हैं और बाकी सेल्स हैं, वहाँ पे प्रोड्यूस होने वाला अमाइनो एसिड किस अमाइनो एसिड की फॉर्म में, किस तरह से वो इस अमाइनो एसिड में कन्वर्ट होगा, और फिर किस अमाइनो एसिड की फॉर्म में वो अल्टीमेटली जो है वो लीवर में जाएगा। सो दिस इज द प्रोडक्शन ऑफ ग्लूटामेट। सिमिलरली समटाइम्स द अमाइनो ग्रुप कैन बी इनकॉर्पोरेटेड इन टू द ग्लूटामेट, यानी ग्लूटामेट आपके पास एक ऐसा अमाइनो एसिड है जिसकी जो साइड चेन है इसमें एक एडिशनल कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है, बट देयर इज एन अदर अमाइनो एसिड जो कि बिल्कुल ग्लूटामेट की तरह का ही है, लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है कि दिस कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप इज फर्दर एमिनेटेड, यानी इस कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप में एक और अमाइनो ग्रुप जो है वो अमाइड बॉन्ड फॉर्मेशन के थ्रू प्रेजेंट होता है। तो ग्लूटामेट और ग्लूटामिन के अंदर सिर्फ इस अमाइनो एसिड का डिफरेंस है, विच इज द पार्ट ऑफ द साइड। सो समटाइम्स द ग्लूटामेट कैन बी कन्वर्टेड इनटू द ग्लूटामिन, एंड दिस रिएक्शन इज डिपेंडेंट अपॉन द एंजाइम ग्लूटामिन सेंसिटेज विच रिक्वायर एन एटीपी मॉलिक्यूल, एंड बाय यूजिंग वन एटीपी मॉलिक्यूल इट कैन कन्वर्ट एन अमाइनो ग्रुप, इट कैन इनकॉर्पोरेट एन अमाइनो ग्रुप टू देयर डिस्पोजिशन के ऊपर इसको ये इनकॉर्पोरेट कर सकता है। सो दिस इज हाउ कि ग्लूटामेट में किस तरह से बनना है और इसी तरह से ग्लूटामिन की सिंथेसिस किस तरह से होनी है। बट इन एडिशन टू द ग्लूटामेट एंड ग्लूटामिन देयर आर टू अदर अमाइनो एसिड जो कि एक्स्ट्रा हेपेटिक टिश्यूज, उन एक्स्ट्रा हेपेटिक यानी लिवर के अलावा बाकी जितने सेल्स हैं वहां पे ये प्रोड्यूस होंगे और फिर ये लिवर की तरफ मूव करेंगे। सो द थर्ड टाइप ऑफ द अमाइनो एसिड इज एलानिन अमाइनो ट्रांसफरेज, जो कि नॉर्मली मसल्स के अंदर एलानिन को प्रोड्यूस करवाता है इन ऑर्डर टू गेट रिड फ्रॉम द अमाइनो ग्रुप व्हिच इज बीइंग प्रोड्यूस्ड बाय द मेटाबॉलिक एक्टिविटी ऑफ द मसल सेल्स। सो मसल्स के अंदर आपके पास एक तरफ तो पाइरोवेट असेस क्वांटिटी में अवेलेबल है, एंड व्हाट इज द सोर्स ऑफ दिस पाइरोवेट वी विल डिस्कस इट इन द ग्लूकोज एलानिन साइकिल। ये पाइरोवेट मसल में एक्चुअली कहाँ से आ रहा है? ऑब्वियसली इट इज द एंड प्रोडक्ट ऑफ ग्लाइकोलिसिस, लेकिन ये एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाती है इन द पर्टिकुलर सिनेरियो, एंड दिस सिनेरियो इज एनएरोबिक रेस्पिरेशन। सो पायरोवेट की अगर आप इसमें एमिनेशन करवा दो, यानी इसमें अमाइनो ग्रुप को इनकॉर्पोरेट करवा दो, तो यू कैन कन्वर्ट दिस अल्फा कीटो एसिड इनटू द एलानिन। सो पायरोवेट एंड एलानिन दे आर इंटरकन्वर्टेबल बाय द एक्सचेंज ऑफ अमाइनो ग्रुप बिटवीन देम, एंड दिस रिएक्शन इज डिपेंडेंट अपॉन एलानिन अमाइनो ट्रांसफरेज। ये एलानिन की जो प्रीफिक्स है इट इज इंडिकेटिंग दैट दिस एंजाइम इज स्पेसिफिक फॉर द एलानिन, यानी ये आपके पास एलानिन की प्रोडक्शन या एलानिन से अमाइनो ग्रुप जो है उसको रिलीज करने में ये यूज होता है। सो इसी तरह से आपके पास एक और एंजाइम है एस्पार्टेट अमाइनो ट्रांसफरेज, जो कि ऑक्सैलो एसिडेट के ऊपर अमाइनो ग्रुप को इनकॉर्पोरेट कराएगा। और जब ऑक्सैलो एसिडेट और एस्पार्टेट के स्ट्रक्चर को आप कंपेयर करेंगे, बिकॉज आई हैव नॉट एडिट दिस स्ट्रक्चर हियर, तो जब आप इनके स्ट्रक्चर को कंपेयर करेंगे तो यू विल ऑब्जर्व कि इनके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक अमाइनो ग्रुप का डिफरेंस है। एस्पार्टेट अमाइनो ट्रांसफरेज कैन ट्रांसफर एन अमाइनो ग्रुप टू द ऑक्सैलो एसिडेट और अल्टीमेटली इसको एस्पार्टेट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। सो दीज आर दी फोर अमाइनो एसिड्स जो कि एक्स्ट्रा हेपेटिक टिश्यूज के अंदर प्रोड्यूस होते हैं, और एक्स्ट्रा हेपेटिक टिश्यू के अंदर प्रोड्यूस होने के बाद अल्टीमेटली ये ब्लड में रिलीज होते हैं, और ब्लड के थ्रू ये कहाँ पे चले जाते हैं? लिवर के अंदर, जहाँ पे जाके ये अपने अमाइनो ग्रुप को रिलीज करें। तो लिवर में जाके ऐसा क्या होता है कि ये अपने अमाइनो ग्रुप को रिलीज करते हैं?